तो हेलो गाइज, आज मैं आप सभी के लिए कुछ एक नया चीज़ लेकर आया हूँ। ये देखिए गाइज, जैसे ये पेड़ है, इस पेड़ का जो ये वाला तना ये अलग है और ये वाला तना जड़ से अलग अलग है, दोनों अलग अलग है जड़ से। लेकिन ये जब ऊपर आते हैं दोनों, ये लेकर यहाँ से यहाँ तक आया और दूसरा तना यहाँ से पीछे से लेकर यहाँ आया, लेकिन ऊपर ये आपस में जुड़ गए। ये देखिए आपस में जुड़ गए। मुझे ये समझ नहीं आ रहा ऊपर आपस में जुड़े कैसे, ये किस लॉजिक के साथ यहाँ पर जुड़े। अगर आप सभी को किसी को भी पता है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि ये किस लॉजिक के साथ क्या मिस्ट्री इसमें हुई। तो चलिए आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए।